इन्हें तो आप जानती होगे। तो इनका नाम है मिस्टर राजेश। इनकी बैक स्टोरी काफी इंटरेस्टिंग है। अभी क्या कर रहे हैं, कितना कमाते हैं, सब बताता हूँ, बस वीडियो को लाइक कर देना। यूट्यूब से ये इतना कमा रहे हैं कि इन्होंने 1.5 से 2 करोड़ रुपए का अपना मकान भी बनवा लिया है और 12 से 15 लाख रुपए का एक ट्रक भी लिया है, और कस्टमाइज कराने के अलग से। और वीडियो में तो इनका अंदाज ही अलग है, कभी अपने स्टाइल में चिकन बनाते हैं तो कभी मटन बनाते हैं। लोग चाहकर भी वीडियो को स्किप नहीं कर पाते हैं। तभी तो इनके यूट्यूब पे 2.9 मिलियन यानी कि 29 लाख सब्सक्राइबर हो चुके हैं, और इंस्टाग्राम पर 20 लाख फॉलोअर्स हो चुके हैं। यही नहीं, अभी और सुनो, ब्रांड प्रमोशन से ये 5 से 7 लाख रुपए कमाते हैं, और यूट्यूब से भी 5 से 7 लाख रुपए कमाते हैं। ऑलमोस्ट 15 लाख रुपए इनकी महीने की इनकम है। कहाँ ये 20-25 हजार की पहले नौकरी करते थे। भाई राजेश जी ने साबित कर दिया कि उम्र मायने नहीं रखती, बस टैलेंट दिखना चाहिए। लाइक सब्सक्राइब जरूर करना।